क्या आप खाँसी और गले में जलन से हो परेशान और आप एलोपैथी दवा ना यूज़ करके आयुर्वेदिक दवा को यूज़ करना चाहते हैं, तो मैं आपके लिए लाया हूँ एक कूका सिरप, जो कि मुल्तानी कंपनी का है। काफ़ी अच्छा सिरप है ये, जो कि खाँसी, गले में जलन, नाक बंद होने की समस्या से राहत देने में हेल्प करता है। और कुछ साइड इफ़ेक्ट इसका है नहीं, मतलब आयुर्वेदिक सिरप है, उतना कुछ खास साइड इफ़ेक्ट है नहीं। किसी-किसी को अगर सो होता है तो नींद आने जैसी समस्या हो सकती है। आप अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट की एडवाइस से इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं। ये आयुर्वेदिक इंग्रीडिएंट से पूरा मिलके बना हुआ है, तो बहुत अच्छा सिरप है ये, काफ़ी अच्छा सेल होता है। ₹110 में आपको नज़दीकी दवा घर पे मिल जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, और ऐसा ही कंटेंट देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब करें। बाय बाय।